हेलो गाइस, वेलकम टू स्मार्टेक। हमारे पास बहुत सारे कमेंट आ रहे थे लोगों के जो 50 से 60 हज़ार के बजट में सिस्टम मांग रहे हैं। तो मैं 50 से 60 हज़ार में एक सिस्टम लेके आया हूँ आप लोगों के लिए, जिसमें बता रहा हूँ मैं क्या क्या कंपनी यूज होने वाले हैं। इसमें रहेगा Ryzen 5 5600X और इसमें 6 GB का ग्राफिक कार्ड है 3050। इसमें 16 GB की DDR4 रैम है, 500 GB की SSD NVMe और इसमें रहेगा अपना A520 मदरबोर्ड जो कि है आसूस का। इसमें गोल्ड सप्लाई है FG 550 जो कि है एंटी स्पोर्ट्स की, और इसमें एक 4 फैन का कैबिनेट है। ये टोटल सिस्टम का जो बजट है वो है 55,000। और आपको भी इस तरह का कोई भी सिस्टम चाहिए तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हो, हमारा नंबर आपको स्क्रीन पे मिल जाएंगे। ऑनलाइन ऑर्डर भी आप हमसे प्लेस कर सकते हो और ऑफलाइन विजिट करके भी ले सकते हो।